ये यूट्यूब पे वीडियो वगैरह जब देखने जाते हो, क्या कहते हैं, पीसी बिल्ड का, तो उसमें ध्यान रखना कि जब तुम लैपटॉप से, मतलब लैपटॉप कंसिडर कर रहे थे और अब अगर तुम पीसी बिल्ड कर रहे हो तो कुछ उसमें एक्स्ट्रा कॉस्ट आते हैं। ठीक है ना, एक्स्ट्रा कॉस्ट क्या आते हैं वो दिखाता हूँ। सबसे पहला, सबसे ऑब्वियस, मॉनिटर, है ना। यूजेबल मॉनिटर लोगे, ठीक ठाक काम चल रहा हो तो कम से कम 8,000 का पड़ेगा। जाके देख लो अमेजोन, प्रोडक्ट रिकमेंडेशन बाद में दूंगा। गेमिंग के लिए जाओगे, मिनिमम हाई रिफ्रेश रेट वाला 13,000 का पड़ेगा। यूपीएस के बारे में मैं कहना चाहता हूँ, देखो इंडिया में ना लाइट की तुमने देख रखी है कितनी प्रॉब्लम है, और मे बी तुम्हारे घर में पावर बैकअप ना हो। तो अगर तुम्हारे घर में पावर बैकअप नहीं है तो एटलीस्ट इतना तो पावरफुल यूपीएस लो कि लाइट कट जाए तो सब कुछ सेव वेव करके बंद कर दें। क्योंकि पीसी टीवी नहीं है कि बंद कर दिया और ऐसा तार निकाल दिया और काम चल गया, नहीं वो नहीं होता, प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, स्पेशली जब से विंडोज़ का अपडेट वगैरह आया है 10 11 के बाद। ठीक है, तो ये ध्यान रखना कि यूपीएस, अगर तुम क्या कहते हैं, ऐसे जगह अगर तुम्हारे पास नहीं है पावर बैकअप, सीधी सी बात, तो यूपीएस ले लो। ठीक है, और पावर बैकअप भी वो वाला होना चाहिए, कुछ इन्वर्टर में होता है एक यूपीएस मोड और एक इन्वर्टर मोड। यूपीएस मोड में लाइट कटती है तो लाइट कट के फिर बंद नहीं होता, ताकि सिस्टम चलता रहे। तो अगर इन्वर्टर है तो ये जरूर चेक कर लेना कि उसमें यूपीएस फंक्शनैलिटी हो। यूपीएस का अंग्रेजी मीनिंग है अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, पावर सप्लाई बिना रुके चलता रहे। चलो ठीक है। वेब कैम तुमको लैपटॉप से मिलता है, तुमको सिस्टम में नहीं मिलता। सबसे सस्ता, में सस्ता नहीं, काम चलाऊ, जो काम चल जाए, 2,000 का देख रहा हूँ, उसके नीचे नहीं देख रहा हूँ। ब्लूटूथ का मॉड्यूल नहीं आता पीसी में, 500 का आता है। कीबोर्ड काम चलाओ डेल वाला, वायर्ड कीबोर्ड 500 का। गेमिंग वाला ये इस टाइप का कुछ 1,500 का। माउस काम चलाओ डेल का 500 का। गेमिंग के लिए माउस एल वो G102 वाला। ठीक है, स्पीकर या तो माइक, है ना, 300 रुपये का सबसे सस्ता वाला स्पीकर आता है अमेजन पर, मैंने देखा है। 200 रुपये का सबसे सस्ता है ये वाला माइक आता है जो मैंने लगा रखा है। तो एटलीस्ट 500 में तुम्हारा स्पीकर माइक हो गया। अगर गेमिंग सिस्टम है, इस पैसा को तुम हटा भी सकते हो, लेकिन मैं डाल देता हूँ। ठीक है, 500 वाला डाल दिया। वाईफाई या इथरनेट, तो या तो वाईफाई के लिए वाईफाई का मॉड्यूल लो। बहुत सारे मदरबोर्ड में नहीं होता है वाईफाई और ब्लूटूथ ऑलरेडी इम्बेडेड, इसलिए बोल रहा हूँ। ठीक है, वो या तो वाईफाई ले लो 500 रुपये का, या फिर लंबा सा तार खरीद लो जो राउटर से सिस्टम तक आ जाए। उसके लिए 500 काउंट करके रखो, चाहे यूजेबल चाहे वो। हेडफोन अगर गेमिंग कर रहे हो 1,500 का हेडफोन तुमको लेना ही है। तो मिनिमम बिना यूपीएस का तुमको 12,500 रुपया एटलीस्ट अकाउंट करना है। यूपीएस अगर नहीं है, पावर कटती है, तो 15,000 तक। ठीक है, गेमिंग कर रहे हो 20 से 25,000। इतना क्या कंफ्यूज कर दें, 12 से 15,000 रख लो, 15 और 25 ये रख लो, है ना। 15,000 25,000 जो मैक्सिमम चल रहा है, बाकी जितने पैसे बच जाए। तो अगर सिस्टम बिल्ड कर रहे हो तो ये मिनिमम लेके चलो, इतना मिनिमम लेके चलो। ठीक है, 15,000 25,000, उसके बाद लैपटॉप से कंपेयर करना शुरू करो, है ना। डेस्कटॉप की भी अपनी जगह है, डेस्कटॉप बहुत अच्छी चीज़ होती है, ऐसी बात नहीं। लेकिन बात यहाँ पैसे पे आ जाती है। सब इंडिया में जिस तरह से पुराने प्रोडक्ट्स को भी ज़्यादा करके बेच रहे हैं, रेट कम नहीं कर रहे हैं, पूरा एकदम लूट रहे हैं कस्टमर। तो ये सब चीज़ थोड़ा ध्यान रख, अगली बार कोई पीसी बिल्ड वगैरह कहीं जाके देखने लगो तो।